अगर आप अपने बालों की कंडीशन को सुधारना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक्सटर्नली केयर के साथ साथ इंटरनली अपनी केयर करनी ज़रूरी है। तो इसके लिए आपको जो मैं आज बताने जा रही हूँ, इन सीड्स को लगातार अगर 3 हफ्ते आप खाएंगे तो इससे आपके बाल नेचुरली ग्रो करेंगे, साथ ही उनका झड़ना काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। इसके लिए आपको चाहिए पंपकिन सीड, सनफ्लावर सीड, ब्लैक सीसम सीड, फ्लैक्स सीड, साथ ही चिया सीड्स। ये सारे सीड्स आपको लेने हैं समान मात्रा में और 5 मिनट के लिए इन्हें पैन पर अच्छे से रोस्ट कर लेना है और फिर किसी एयर टाइट कंटेनर में इसे स्टोर करके आप रख दें और 3 हफ्ते तक इसे खाली पेट डेली 1 चम्मच आपको खाना है और इसके खाने से आपके बालों की कंडीशन एकदम अच्छे से सुधर जाएगी।